बॉक्स में बताना, फिर देखेंगे कि कौन कितने लोग सोते हैं, कितने लोग जागते हैं, या कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काम करते हैं। तो लेट्स सी कितने करते हैं, ये भी देखेंगे कितने कर रहे हैं कितने नहीं कर रहे हैं। सो हाँ जी, उठने के बाद अब मैं पीऊँगी पानी, और ये नॉर्मल पानी नहीं है, ये नींबू पानी है। जो पैकेट वाला नींबू पानी आता है वो मैंने इसमें डाला हुआ है, क्योंकि मुझे कुछ टेस्ट चाहिए था तो मैंने आके डाल लिया था। और मैंने फुल बॉटल भरी थी और अभी ये हाफ से कम हो गई है, नीचे नीचे बचा है इसका पानी। देखो मैं भी आपको दिखाती हूँ, ये रहा। तो बस यही है, यही पीऊँगी मैं। उसके बाद देखती हूँ कि मैं अपने लिए क्या बनाऊँगी क्या नहीं बनाऊँगी। सो गाइस, मैंने मंगाया अपने लिए पिज़्ज़ा ज़ोमेटो से, और ये है मेरे पास लाहौरी ज़ीरा। तो बस ये दोनों चीज़ें ही मैं अभी खाऊंगी। अभी देखते हैं पिज़्ज़ा खोल के पिज़्ज़े की अनबॉक्सिंग। ओ हाँ जी, लेट्स अनबॉक्स दिस पिज़्ज़ा। ये पिज़्ज़ा, तो अब हम इसे एंजॉय करेंगे। और इसके साथ है यहाँ पे ब्लैक पेपर है, रेड चिल्ली है और सॉस है। तो बस ये सब स्प्रेड करूँगी मैं इस पर स्प्रिंकल करके। अब हम एंजॉय करेंगे। सो हाँ जी गाइस, देखिए पिज़्ज़ा, इस पर मैंने सॉस वगैरह डाल दी है और कितना ज़्यादा यमी लग रहा है। मुझे तो आज पार्टी हो गई सच में। तो वीडियो का एंड ख़त्म, और अब बनाएंगे और अब हम खाएंगे। तो हाँ जी, ये जो व्लॉग है ये व्लॉग 4 या 5 ऑफ अक्टूबर का है, बट पता नहीं है मैं कब पोस्ट करूँगी। लेकिन मैं भी वीडियोस ऐड कर रही हूँ, व्लॉग बना रही हूँ, तो देखना है कि ये कब अपलोड होगा। लेकिन उसके बीच में भी बहुत सी वीडियोस अपलोड कर रही हूँ मैं। तो आप लोग प्लीज़ उन वीडियोस को ज़रूर चेकआउट करें, और प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और लाइक ज़रूर करें वीडियो को।